राम राम, जय हिंद, जय गौ माता। आज दिनांक 20/6/2020 का वीडियो है। ये दोनों गायें गिर नस्ल की प्रेम सिंह डेयरी फार्म पर आज ही उपलब्ध हुई है। ये सेल के लिए बिकाऊ, ये सेल के लिए तैयार है, और इनका गल कंबल देखो, बहुत ही सुंदर है। नाभि का साइज बहुत अच्छा है, माथा बहुत गोल है, सींग छोटे हैं, बहुत ही सुंदर बच्चा है। ये पहली बार बच्चा देगी, जो कि 15 या 10 दिन के बीच में बच्चा देने वाली है। दूसरी गौ माता दूसरी बार बच्चा देगी। यह भी बहुत सुंदर है और बहुत ही अच्छी है। इसने पहली बार 12 या 13 लीटर दूध दिया था, अब की बार 14 लीटर तक दूध देने की संभावना है। किसी भाई ने ये गाय चाहिए तो इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। जय हिंद, जय गौ माता।